صلي على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم والصلاة والسلام على أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ناظرین کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام محفل ولایت کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور یہ پروگرام آپ کی خدمت میں ولایت ٹی وی یو ایس اے کے پلیٹ فارم سے نشر کیا جا رہا ہے. ہیوسٹن ٹیکسس سے یہ پروگرام پیش کیا جا رہا ہے الحمدللہ. اور اس پروگرام کا آغاز ہم ظاہر ہے کہ روزانہ کی طرح آج بھی پروردگار عالم اسی طرح ہمیں توفیقات دے انشاءاللہ. ہم دو ثنائے پروردگار عالم سے ہم پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صلوات بھیجتے ہیں اور انشاءاللہ یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم انشاءاللہ اس ذکر کو, جو یہ ذکر اور یہ ہمارا ساتھ جو یہ ایک گھنٹے کا رہے گا آنے والے ساتوں میں, انشاءاللہ پروردگار عالم اس کو ہمارے لیے, ہمارے مرحومین کے لیے, ہماری اولادوں کے لیے, آنے والی نسلوں کے لیے, انشاءاللہ آخرت کے لیے زادہ راہ اور ہمارے لیے صدقہ جاریہ انشاءاللہ قرار دیں, انشاءاللہ انشاءاللہ, اور ہمارے لیے باعث سعادت اور کرامت ہو انشاءاللہ, باعث فلاح ہو اور فوز عظیم حاصل کرنے کا ذریعہ اور سبب بنے انشاءاللہ انشاءاللہ. ناظرین آج پروگرام کا جو میں فارمیٹ تھوڑا سا آپ کے سامنے پیش کرتی چلوں, انشاءاللہ آپ کو معلوم ہے تھرزڈے کے دن ہمارا جو فی الحال رننگ ٹاپک چل رہا ہے امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ, اللہ اس کے کوئی ایسا ریلیونٹ ایشو ہوتا ہے جو کہ ہمیں بات کرنی ضروری ہوتی ہے تو ہم اس حوالے سے بات کرتے ہیں, لیکن جنرلی وی آر ٹاکنگ الحمد للہ تھرزڈے کے دن امام زمانہ کے حوالے سے ہماری گفتگو چل رہی ہے. اور جو ہم بات کر رہے ہیں وہ آخری زمانے کے حوالے سے رسول اللہ کی حدیث کو سسٹر ہما جعفری بیان کر رہی ہیں. آج بھی انشاءاللہ اسی سلسلے کو جاری رکھیں گے. تو میجر پارٹ آف دا پروگرام ول بی دیٹ حدیث جو کہ آخری زمانے کے حوالے سے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس حدیث میں جو جو چیزیں ہم رسول اللہ نے تذکرہ کیا ہے, جو احوال بیان کیا ہے, اس کی ریالٹی ہمیں واقعی اپنی آنکھوں سے آج نظر آ رہی ہے. 1400 سال کا عرصہ گزر چکا ہے لیکن وہ الفاظ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ادا کیے آج کے زمانے کے حوالے سے, وہ ایسا لگ رہا ہے کہ آج کے زمانے میں گویا ان حالات کو دیکھ کر وہ کوئی بیان کر رہا ہے. واقعی لٹرلی جیسے اب جملے جو پیش کیے جا رہے ہیں اسے ایک ایک جملے سے یہ احساس مستقل ہو رہا ہے. تو انشاءاللہ اس حدیث کو ہم تھوڑا سا, کیونکہ طویل حدیث ہے, اس حدیث کو ہم تھوڑا سا بیان کر رہے ہیں اور اس میں نشانیاں سمجھ لیں, ہم بات کر رہے ہیں کہ جو بھی آخری زمانے کی نشانیاں اس حدیث کے حوالے سے ہمیں مل رہی ہیں. ایک تو یہ رہے گا ہمارا میجر پارٹ آف دا پروگرام, اور جو تین چیزیں جو ہم ڈیلی ہمارا ایک روٹین الحمدللہ ہے اور دیکھتے ہیں وہ انشاءاللہ کب تک روٹین چلتا ہے, انلیس سم تھنگ ایلس وی اسٹارٹ آف اس کو اچھی طرح کر کے انشاءاللہ. روزانہ کی زیارت کی طرف آپ کی میں توجہ دلانے کی کوشش کرتی ہوں کہ آج 11ویں امام کی یعنی امام حسن العسکری علیہ السلام کی یعنی آج کا جو دن ہے تھرسڈے کا وہ آپ سے منسوب ہے, اور انشاءاللہ امام حسن العسکری کو آج کے دن ضرور سلام پیش کیا جائے اور 11ویں امام سے کسی نہ کسی انداز سے جو ہے کنیکٹ ہونے کی, متصل ہونے کی کوشش کی جائے, اور اس کو کسی بھی انداز سے انشاءاللہ آپ کنیکٹ ہو سکتے ہیں. اور یہ زیارت جو ہے یہ اس کو سمجھ لیجئے کہ ایک ون آف دا ویز دیٹ یو کین جسٹ سے سلام اینڈ انشاءاللہ ریسیو جواب آف دا امام انشاءاللہ. پردگار عالم انشاءاللہ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے. دوسری جو میں توجہ دلانے کی کوشش کرتی ہوں ناظرین کہ ڈیلی کی جو دعائیں ہیں ڈے وائز جو چوتھے امام نے تعلیم کی ہیں, ان دعاؤں کو ہم لوگ تھوڑا سا تھوڑا تھوڑا ہر روز کی دعا کا کچھ کچھ حصہ ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں, اور اس کو یعنی بہت بڑا خزانہ ہے, اور مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ ان دعاؤں کے جس حصے کو میں جتنی دفعہ پڑھتی ہوں مجھے اس کے اندر ایک نیا میسج جو ہے وہ محسوس ہوتا ہے. تو آج کے دن تھرسڈے کی دعا کا کچھ حصہ, تھرسڈے کو جو ہے پنج شمبا بھی کہا جاتا ہے, تو یعنی سنڈے سے لے کے یہ تھرسڈے تک یعنی ہفتے کا سمجھ لیجیے پانچواں دن, اور پانچویں دن کے حوالے سے امام نے پانچ چیزیں مانگی ہیں
उन पांच चीजों का आपके सामने मैं तस्करा करूंगी। और दुआ के अंदर और भी दीगर चीजें हैं, जाहिर है कि हम दो सनाए परवरदिगार से इब्तदाए दुआ है, लेकिन उस हिस्से को हम थोड़ा स्किप करके आखिर में जो इमाम ने पंच शुम्बा के हवाले से पांच चीजें जो मांगी हैं उनको मैं आपके सामने पेश करूंगी इंशाल्लाह। और फिर जो एक और सिलसिला हमारा 400 नुकात पर मुश्तमिल छठे इमाम से जो हमें रिवायत मिलती है कि एक इंसान, एक मुसलमान अपने दीन को किस तरीके से दुरुस्त कर सकता है और अपना अपनी जिंदगी को बिल्कुल पॉइंट वाइज जो है इस ये काम उसे डेली बेसिस पे, सुबह उठे तो क्या करे, रात को क्या करे, दिन में क्या करे, हर एक एस्पेक्ट ऑफ लाइफ के हवाले से इन 400 पॉइंट्स पर मुश्तमिल इस हदीस में हमें इशारा मिलता है, हिदायत मिलती है। तो उसके कुछ जितने भी जहर के प्रोग्राम में हमें जितना वक्त मिलता है उसकी मुनासिबत से आपके सामने हम उसका कुछ हिस्सा पेश करने की कोशिश करते हैं इंशाल्लाह। अब मैं बिला तखीर में चाहूंगी कि हमारी जो आज की गेस्ट हैं, अल्हम्दुलिल्लाह परवरदिगार आलम उन्हें उम्र दराज अता फरमाए इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह वो इसी तरीके से मौला की, इमाम जमाना की, अहले बैत की खिदमत करती रहे। वेलकम करूंगी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। मवा जी कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत है, कब शुक्र है खुदा का, मालिक का एहसान है। आप सुनाइए, सब अल्हम्दुलिल्लाह। खैरियत है? जी, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बस थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करवा रही थी कि आज प्रोग्राम में हम क्या क्या इंशाल्लाह इरादा है हम लोगों का करने का, और जाहिर है कि गुफ्तगु तो वही है जो आप माशाल्लाह से हदीस पेश कर रही हैं रसूल अल्लाह की आखिरी ज़माने के एतबार से, तो वही मैं बताने की कोशिश कर रही थी कि इंशाल्लाह उसी को हम करेंगे। तो मैं चाहूँगी कि बिफोर वी मूव फॉरवर्ड, मैं जो अपनी चीज़ें मेरे जहन में थी वो हम बीच बीच में बयान करती जाऊँगी, लेकिन मैं चाहूँगी कि आप थोड़ा सा उस हदीस को थोड़ा सा हम लेके आगे बढ़ते हैं इंशाल्लाह। ज़रूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या रब्बा मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मदिन व अज्जिल फरजा आले मुहम्मदिन। ए मोहम्मद व आले मोहम्मद के रब जलील, मोहम्मद और आले मोहम्मद पर सलवात भेज और आले मोहम्मद की कशाइश हुकूमत के क़याम में जल्दी फरमा। ये सलवात है। इस सलवात के मुतालिक ये तहरीर भी है, और जिस किताब से मैं इस्तेफादा हासिल कर रही हूँ इसी किताब के अंदर ये दर्ज भी है कि इस सलवात को अगर 313 मरतबा पढ़ा जाए तो उसे इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की ज़ियारत नसीब होगी। और उसके बाद फिर एक और कि ये सलवात इतना मुजर्रब है कि इसे हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को तालीम किया था, और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने ज़िंदान में इसकी तिलावत की थी और इस दुरूद को पढ़ा था तो उन्हें रिहाई नसीब हुई थी। तो ये बहुत ही मुजर्रब दुरूद है, और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम को याद फरमाया था। इसके साथ ही हम अपने उस सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। जो लोग आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं उनके लिए एक थोड़ा सा तारुफ के हम जिस हदीस पर गुफ्तगू कर रहे हैं। अच्छा, एक बात और कौकब अर्ज कर दूँ कि मुझे किसी ने पूछा ये जो आप हदीस बयान कर रही हैं ये किस किताब में तहरीर है, तो मैं उसका हवाला बयान करना चाहती हूँ कि ये किताब अरबी से फारसी में तर्जुमा हुई। अरबी में इस किताब का नाम मुश्तबउस सादात है, और फारसी में इसका तर्जुमा महमूद मुतहरी ने किया है। उर्दू में इसका तर्जुमा इफ्तिखार हुसैन नकवी ने, उन्होंने बहुत सारी किताबों का तर्जुमा किया है, मैं इसको दिखा भी सकती हूँ। ये किताब है उर्दू में, इसका नाम है ज़हूर से 6 माह पहले, और इसमें ज़ाहिर है कि वो सारे हवाले मौजूद हैं जहाँ से मैं इस रिवायत को बयान कर रही हूँ। ना सिर्फ ये कि एक रिवायत बल्कि ज़हूर से 6 महीने पहले और उससे कबल भी जो वाक़ियात रूनुमा होंगे उनसे मुतालिक इसमें पेशिंगोई की गई है, अहादीस को जमा किया गया, और मोतबर रिवायत। इसमें सबसे खास बात यह है कि इसमें जिन रिवायात को नकल किया गया है वो मोतबर और सका तरीन रावियान से नकल की गई हैं। तो ये हदीस जो हम बयान कर रहे हैं जिस वक्त आजकल हमारे यहाँ हम लोग जिस टॉपिक पर बात कर रहे हैं और जिस हदीस को हमने अपना मौजू बनाया हुआ है, वो हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हज्जतुल वदा के मौके पर बयान की गई हदीस है, जिसे इब्ने अब्बास ने बयान किया है। और इब्ने अब्बास ने यह बयान किया है कि हज़रत सलमान मोहम्मदी रसूलुल्लाह के उस वक्त सबसे ज़्यादा नज़दीक थे, और रसूल खुदा जब यह हदीस बयान करते थे तो हर एक टुकड़े के बाद जनाब सलमान मोहम्मदी जिनको रसूल खुदा ने लक़ब अता फरमाया,
तो वो बार बार आपसे पूछते थे कि क्या वाकई या रसूल अल्लाह ऐसा वाकया रोनुमा होगा, ऐसा रोनुमा होगा, और फिर रसूल खुदा अल्लाह की कसम खाकर बयान करते थे कि वाकयन ये वाकयात रोनुमा होंगे। तो हम उस हदीस पर बात कर रहे थे, बहुत सारी बातों पर हम गुफ्तगू कर चुके हैं, और इस वक्त जो मैं रिवायत बयान कर रही हूँ उसे गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी हमने बयान किया था। गुज़िश्ता हफ्ते में गैर हाजिर थी कुछ अपनी ज़ाती मसरूफियात की वजह से। तो यहाँ पर हमने जो हम बात कर रहे थे कौकब, मिंबरों पर छोटे बच्चों को बिठाया जाएगा, इस पर हमने बात की थी और काफ़ी डिटेल में बात की थी। झूठ के ऊपर हम काफ़ी डिटेल में बात कर चुके हैं। इसके बाद है कि इंसान अपने वालदेन पर जुल्म करेगा जबकि अपने दोस्त पर एहसान और नेकी करेगा। अब ये जाहिर है कि आज के दौर में जो हम इस वक्त जो हम मुलाहिजा कर रहे हैं और जो हम अपने अतराफ में वाकयात को देखते हैं और उनका मुशाहिदा करते हैं, तो हमें ये निशानी पूरी होती हुई नजर आ रही है। और खुदा महफूज रखे मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के चाहने वालों को, कि खुदा ना करे, खुदा ना करे कि वो इस अमल के मुर्तकिब हों और दुनिया में अच्छे ताल्लुकात पैदा करने के बावजूद दुनिया में दुनिया वालों के साथ उनके अखलाक की बहुत ज़्यादा तारीफ की जाती हो, मगर अपने वालदेन के साथ अगर उनका रवैया और उनका सलूक अच्छा नहीं है तो वो ईमान के लश्कर में शामिल नहीं हो सकते। इस पर इंशाल्लाह हम आज बात करेंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह बिल्कुल। ये बहुत ही प्यारी हदीस है, और इसमें वही जैसे मैं हम आज ये भी बताने की मैं नाज़रीन को कोशिश कर रही थी कि 1400 साल पहले ये बयान की गई हुई, ये जो अल्फाज हैं ये 1400 साल पहले रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी इरशाद फरमाया। और जाहिर है कि 1400 साल पहले का ज़माना आज के ज़माने से बिल्कुल बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ था। लेकिन जब हम ये आप हदीस जैसे जैसे बयान कर रही हैं तो ऐसा महसूस ऐसा हो रहा है कि रसूल खुदा गोया इस जमाने में खड़े होकर आजकल के लोगों को देखकर, आजकल के हालात को देखकर गोया वो जिसे कहते हैं ना हालात का एक जायजा पेश करना, वो महसूस यानी ऐसे हो रहा है कि जैसे रसूल इस साल मौजूद हैं, इस हाल में मौजूद हैं और दुनिया को देख रहे हैं और दुनिया में क्या हो रहा है और बिल्कुल उसकी जैसे कहते हैं तस्वीर कशी की जा रही है। तो ये भी एक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजजा है जो सारे कि हम ये देख सकते हैं 1400 साल पहले जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये बयान फरमा रहे होंगे तो मुमकिन है कि बहुत सारे लोगों के जहनों में बहुत सारे सवालिया निशान मौजूद हों। लेकिन आजकल का इंसान, आजकल का मुसलमान जो है ये जितनी भी निशानी और जितनी जो भी बयान किया गया है उसको वाकईतन अपने अतराफ में एक एक चीज को वो महसूस कर सकता है। तो बाहर तो हदीस को हम मेरे ख्याल से इंशाल्लाह आगे और बढ़ाते हैं, और आज आज इसका सबल के ये हदीस उसमें के जहाँ तक नाज़रीन हवाले का ताल्लुक है, एक हवाला हमाबाजी ने दिया, दूसरे शेख अब्बास कुमी ने जो किताब कंपाइल की है, तालीफ की है एहसनुल मकाल के नाम से, उसके अंदर भी ये जो रिवायत है ये हदीस जो है पूरी मौजूद है। तो आप चाहें तो उस बुक से आप रेफर कर सकते हैं, ये वाली बुक जो हमाबाजी ने दिखाई, और ज़ियारत ऑनलाइन जो .com है उस पर बहुत सारी किताबें, यानी कि किसी के पास अगर किताब कोई नहीं मुयसर आ रही है उसको, यानी पाकिस्तान इंडिया से सारी किताबें आ रही होती हैं तो ऑनलाइन आपको ये सारी किताबें बआसानी ज़ियारत ऑनलाइन .com पे बहुत सारी किताबें मौजूद हैं। अल्लाह ताला जिसने भी वो कंपाइल की है वो वेबसाइट, अल्लाह ताला इसका बेहतरीन अजर अता फरमाए क्योंकि बहुत आसानी बहुत लोगों के लिए उन्होंने पैदा की है। जी मामा, असर ज़हूर अली अल कुरानी की है, उसमें भी ये हदीस मौजूद है, उसका भी मुताला किया जा सकता है। और बहुत सारी हदीस जैसे आपने बयान किया कि बहुत सारी किताबों में ये हदीस मौजूद है, मगर इस वक्त क्योंकि मैं इससे बयान कर रही हूँ तो मैंने ये इस किताब का हवाला दिया है और नाज़रीन के लिए कि वाकई बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा कि ऐसा लगता है कि जैसे रसूल खुदा इस जमाने को अपनी आंखों से मुशाहिदा फरमा रहे थे और वो ये सब कुछ देख कर, क्योंकि उस जमाने के लोग तसव्वुर नहीं कर सकते थे। जैसे एक अमीरुल मोमिनीन की हदीस है, उन्होंने कहा कि आखिरी जमाने में लोग शीशे के घर बनाएंगे, तो उस वक्त ये तसव्वुर मुमकिन नहीं था कि शीशे की इमारत कैसे बन सकती है या शीशे का घर कैसे बन सकता है। तो जाहिर है कि आज के दौर में मुलाहिजा कर सकते हैं और किसी को हैरत भी नहीं होती। हम अपने अतराफ में गुजरते हुए, रास्ता चलते हुए, गाड़ी चलाते हुए हजारों लाखों बिल्डिंग्स देखते हैं, इमारतें देखते हैं जो पूरी की पूरी शीशे से बनी हुई हैं, और वाकई उस वक्त मुझे देख के ये हैरानगी होती है कि मेरे मौला किस कदर
वाकई वही उन्हीं का हक था कि वो ये कहें मिंबर से कि मुझसे बेशक पूछो, और वही बेशक बाबुल इल्म है और वही इल्म का दरवाजा है, कि ये उन्हीं का हक था और उन्हीं के ऊपर यकीनन ये दलालत करता है कि वही सरचश्मे इल्म है और उन्हीं की जात से इल्म के चश्मे फूटते हैं कि जो अपने से आने वाले वक्त के आने वाले वक्त के मुतालिक वो पेशिन गोई कर रहे हैं और ये हमें बता रहे हैं। और वो इसलिए भी नहीं बता रहे कि उनकी वाह वाह हो और वो लोगों के अंदर जो है वो अपना रसूख चाहते हो या अपनी इज्जत आबरू चाहते हो। जाहिर है कि ये सब कुछ हमारे लिए उन्होंने बयान किया और हमें होशियार किया, हमें खबरदार किया कि तुम कहीं गफलत में ना रह जाना। एक बात और अर्ज करूंगी कि जो भी लोग ये प्रोग्राम देख रहे हैं, उमूमन ये होता है कि हम सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि क्या होगा क्या होगा क्या होगा। अब हमें जो है ना अपने आप को इस जगह पे खड़ा रखना है, हमें अपने आप को देखना है कि हम कहाँ पर हैं। ये जो हदीसें बयान की गई, इससे पहले की हदीसें बयान की गई, मसलन झूठ के मुतालिक जो हमने बहुत डिटेल में तकरीबन 2 प्रोग्राम्स में उसके ऊपर बात की कि इमाम का चाहने वाला अपने को वहां पर रखे कि झूठ तो आम होगा, झूठ बोलना मशगला होगा, तो हम उसमें अपने आप को कहाँ रख रहे हैं। अब आज जो हम बात करने वाले हैं कि वालदेन के साथ, जो उस जमाने में रसूल खुदा जो बयान कर रहे हैं कि इंसान अपने वालदेन के ऊपर जुल्म करेगा जबकि अपने दोस्त पर एहसान और नेकी करेगा, तो अब हम इसको अपने ऊपर रखकर ये सोचें। जैसे आपने देखा होगा कि उमूमन हमारे व्हाट्सएप पे फेसबुक पे पोस्ट आ रही होती हैं और पोस्ट में लिखा हुआ होता है कि वालदेन ऐसे और जी यूं और यूं और यूं। अभी मैंने गुज़िश्ता दिनों कासिम सुलेमानी की एक बहुत प्यारा, उनके आपने भी कॉकअप देखा होगा, हमारे ग्रुप पे भी आया था कि उनकी जिंदगी के बारे में कि उन्होंने लोगों के साथ उनका रवैया कैसा था, अपने वालदेन के साथ रवैया कैसा था। उसमें एक पोस्ट थी जिसमें वो अपने बाबा के हाथों को चूम रहे हैं और उनके जुमले ये थे कि मेरे दिल की खुशी आप हैं बाबा, और वो बड़े फरते जज्बात के साथ अपने बाबा के हाथों सुभान को चूम रहे थे। तो अब हमें सिर्फ ये नहीं है कि कासिम सुलेमानी ऐसे थे, हमें ये देखना है कि वाकई हम कहाँ खड़े हैं। और उसके बाद मेरा कहने का मकसद ये कि उसके बाद लोगों ने उसको शेयर किया और उसके बाद कहा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और वाकई ऐसा होना चाहिए और ये कितनी बड़ी हस्ती थे। लेकिन उसमें मुझे अपने आप को देखना है। कासिम सुलेमानी ने एक अक्स दिखाया है अपनी शहादत के बाद कि हम कहाँ पर हैं, हमारा सलूक अपने वालदेन के साथ कैसा है। तो इस वक्त जो भी लोग ये प्रोग्राम देख रहे हैं वो ये नहीं सोचें कि अच्छा ये प्रोग्राम इसमें ये कहा गया और मैंने ये कहानी सुनी थी, और मैं ये देखूं कि मेरा सलूक अपने वालदेन के साथ कैसा है, वो चाहे कि वो हयात हों चाहे वो इस दुनिया से जा चुके हों, तो मैं अपने वालदेन के साथ कैसा सलूक करती हूँ और मैं अपने आप को कहाँ महसूस कर रही हूँ। तो इसमें सबसे पहले हम कलाम मजीद की आयत को लेते हैं, और बेशुमार आयतें वालदेन के हवाले से कलाम मजीद में मौजूद है। सबसे मुख्तसर आयत, वबिल वालदेन एहसान, अपने वालदेन के साथ एहसान करो। अब एहसान एहसान के साथ कितनी चीजें आ जाती हैं और किस तरह का एहसान किया जाए। जाहिर है कि हम वालदेन के ऊपर जो भी हम उनके साथ अपना सलूक रखते हैं और जो भी हम उनके हमारा जो उनके साथ बर्ताव होता है वो कैसा होता है और कैसा बर्ताव हमें करना चाहिए। तो सबसे पहले हम देखते हैं, मैंने जो इस वक्त चूज किया है कलाम मजीद की सूरह लुकमान की आयत नंबर 14 को लिया है। परवरदिगार इरशाद फरमा रहा है कि हमने इंसान को हुक्म दिया है कि वो हमारा शुक्र और वालदेन का शुक्र अदा करे। गोया के खुदा ने अपने शुक्र के साथ वालदेन का शुक्र अदा करने का हुक्म दिया है। अब हम इस हदीस को लेते हैं। इस हदीस में रसूल खुदा ने फरमाया कि इंसान आखिरी जमाने में अपने वालदेन के ऊपर जुल्म करेगा और अपने दोस्तों के साथ एहसान करेगा। तो हमें अपने आप को यहाँ पर यह देखना है कि हम कहाँ पर हैं, और आया कि हमें आज के दौर में ऐसा होता हुआ नजर आ रहा है कि ऐसे भी लोग हैं कि जो जिनका अखलाक दुनिया में बहुत मशहूर है, सोसाइटी में बहुत मशहूर है, माशरे में बहुत मशहूर है, लेकिन उनका सुलूक अपने वालदेन के साथ इंतहाई खराब है। तो हम इसके ऊपर इंशाल्लाह अभी बात करते हैं। एक हदीस और बयान फरमा दूं कि छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो वालदेन को मारे वो मलून है मलून है मलून है, और जिसको वालदेन आग कर दे वो मलून है। अब छठे इमाम की इस हदीस को भी रखते हैं, कलाम मजीद की आयत को भी रखते हैं, और भी बहुत सारी आयतें हैं कि जहां रब्बुल आलमीन ने उनके साथ उनका शुक्र अदा करने का हुक्म दिया है। और फिर छठे इमाम की इस हदीस को लेते हैं कि इमाम ये फरमा रहे हैं कि जो वालदेन को मारे, यानी अल्लाह ये कह रहा है कि उनका शुक्र अदा करो, और क्या ये नौबत आ सकती है
कि इंसान अपने वालदैन को मारे, जहां अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि अगर वो बुढ़ापे तक पहुंच जाएं, तुम्हारी तुम्हारी जिंदगी में वो बुढ़ापे तक पहुंच जाएं, तो तुम्हें तुम उन्हें उफ तक ना कहना। और फिर एक और हदीस में इमाम ने इरशाद फरमाया कि अगर उफ से छोटा कोई लफ्ज होता तो परवरदिगार उसे वहां पर रख देता। तो यहाँ ये मना किया गया कि उन्हें उफ ना कहा जाए। और हम ये देख रहे हैं कि छठे इमाम ये इरशाद फरमा रहे हैं कि अगर कोई वालदेन को मारे, अब आप भी यकीनन कौकब इससे इत्तेफाक करेंगी कि आज हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में ये रिवायत और ये हदीस पूरी होती हुई नजर आ रही है कि अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। लोग आप आए दिन ये खबरें सुनते हैं कि माँ को मार दिया। यहीं पर ह्यूस्टन में मेरा ख्याल है 5-6 साल पहले की बात है कि मुसलमान लड़के ने अपनी माँ को मारा था, और उसकी माँ ने जो पैसे जमा किए थे, आपको याद होगा शायद कौकब कि यहाँ पर खबर ह्यूस्टन में ये वाकया रूनुमा हुआ था, शुगर लैंड में मेरा ख्याल हुआ था या साउथ की तरफ हुआ था, और उसकी माँ ने पैसे जमा करके रखे थे, उसी के लिए पैसे जमा करके रखे थे, और जाहिर है कि उसके अच्छे फ्यूचर के लिए जमा करके रखे थे। उस बेटे को पता चल गया और वो किसी दोस्त खराब महफिल में पड़ गया और किसी खराब दोस्तों में की उसकी गैदरिंग हो गई, और फिर वो नशे का आदी हुआ या जिस चीज़ का भी, मुझे ये इतनी डिटेल तो नहीं पता, लेकिन न्यूज़ में यही आया था कि वो अपनी माँ से पैसों का मुतालबा कर रहा था कि वो पैसे माँ उसको दे दे, और माँ उसको उस वक्त देने से मना कर रही थी। और फिर एक रात उसने माँ को, उसको पता चल गया कि माँ ने पैसे कहाँ रखे हैं, उसने माँ को गोली मारी, और नहीं गोली नहीं मारी सॉरी, उसने खंजर से छुरी से उसको मारा और माँ जो है वो मर गई, और उसके बाद वो पैसे लेके वहां से चला गया। तो रोंगटे खड़े हो गए थे इस खबर को सुनकर। ये यहीं की बात है और हमने खुद देखा, मुसलमान था वो लड़का। और ऐसे बहुत से वाकयात हम आज भी हमें नजर आते हैं। तो आप क्या कहेंगी कौकब, मैं अपनी बात को आगे बढ़ाऊं या आप कुछ कहना चाहेंगी? जी जी बिल्कुल नहीं, मैं बल्कि ये तो यहाँ भी की बात है, और मामा जी अभी कल परसों ये बात हो रही थी, और मैं तो यानी सोच भी नहीं सकते कि कोई इंसान इतना गिर सकता है, इतना इतना गिर सकता है कि अपनी माँ के ऊपर हाथ उठा दे। और यही बात हो रही थी कि पाकिस्तान में एक यानी किसी के घर मासी आती है तो वो मासी बेचारी आके रो के शिकायत कर रही होती है कि मेरा बेटा जो है वो नशे में पड़ गया है और वो मुझे मारता है, मेरा बेटा हमारे घर आके जो है वो रोती है और वहां पे कहती है कि मेरा बेटा जो है मुझे मारता है। तो यानी ये ऐसी बात ना, इतना ही जैसे कहते हैं इंसानियत सोज रवैया है कि इस पे इंसान यानी यकीन करना मुश्किल हो जाता है कि। और ये रिसेंटली भी हमारे जी अभी ये कोविड के हवाले से अभी बहुत भी वाकया हुआ है ह्यूस्टन में, मुसलमान लड़का उसने अपनी माँ को चाकू मार के, किचन में काम कर रही थी और चाकू मार के अपनी माँ को जो है उसने कतल होने का, कि भाई ये कोई डिप्रेशन का शिकार हो रहा था क्या? मुझे नहीं पता कि ऐसा डिप्रेशन होता है कि जो एक इंसान जो है वो, और वो कोई लड़का ऐसा नहीं था कि कोई खुदा खुदा मतलब ऐसा हो कि बीमार है या कोई जहनी बीमार है, लेकिन एक अजीब गरीब एक सूरत हाल मतलब समझ में नहीं आया कि 26-27 साल का एक साल लड़का यानी, और उसने अपने सगी माँ को अपनी कत्ल कर दिया चाकू मार के। ये तो खैर बहुत ही एक्सट्रीम मिसाल है। हमारे यहाँ तो जो कुरान करीम में आयत मिलती है कि माँ बाप को उफ तक ना करो, यानी कहाँ माँ को पे हाथ उठाना और कहाँ ये कि उफ तक, हुक्म जाए कि उफ तक ना करो। तो बाहर तर वालदेन की जो अजमत है, वालदेन से जो वालदेन के साथ एहसान नहीं करेगा, जो वालदेन के साथ खुदा ना खास्ता उनके हक को अदा नहीं करेगा, तो उसके लिए तो निजात मुमकिन नहीं है, ना वो दुनिया में खुश रह सकता ना आखिरत में, उसके लिए कुछ है। बिल्कुल। और आज अगर कोई कह रहा है कि वो अपने वालदैन के साथ बहुत बुरा रवैया रखता है और मजलिस में वो जाकर कहता है वो अज्जिल फरज हूँ, मैं इमाम का सिपाही हूँ, मैं इमाम का साथ देने वाला हूँ, मैं इमाम की नुसरत करने वाला हूँ, तो इमाम ने उसको अपने लश्कर में नहीं रखना है। तो इस बात को मद्देनजर रखें कि ये बात इसीलिए हो रही है कि जो वालदैन का नाफरमान होगा और जो वालदैन से बदसुलूकी करेगा वो हरगिज हरगिज भी इमाम के लश्कर में शामिल नहीं हो सकता, इमाम के साथ नहीं जा सकता, इमाम की नुसरत नहीं कर सकता। और जो इमाम की नुसरत ना कर सके, जाहिर है कि फिर उसकी जिंदगी का कोई मकसद ही हमें नजर नहीं आता। गुनाह ने कबीरा में अल्लामा दस्ते गैब ने जो छठा गुनाह, गुनाह कबीरा इसे कहा है, वालदैन की नाफरमानी को गुनाह कबीरा से ताबीर किया है। और इसमें छठा गुनाह जी आप थोड़ा सा ये कंटिन्यू कीजिए, मेरे ख्याल से मुझे यहाँ कंट्रोल रूम से मैसेज आया कि शायद स्लो हो रही है रिले पिक्चर मेरी, तो मैं लॉग आउट होकर दोबारा लॉग इन होती हूँ, आप जब तक कंटिन्यू कीजिए। जी जरूर, जी जरूर, जी जरूर।
नाज़रीन हम जो बात कर रहे हैं वो गुनाहने कबीरा के हवाले से कि गुनाहने कबीरा में अल्लामा दस्ते गैब ने इसे छठा गुनाह लिखा है, तहरीर किया है और उसका एक पूरा चैप्टर है। जिन लोगों के पास किताब गुनाहने कबीरा है, अगर नहीं है तो जरूर उसको हासिल करें और किताबों से मोहब्बत करें और किताब पढ़ने की आदत डालें। सिर्फ सुन लेने से या व्हाट्सएप पर पढ़ लेने से हमारा हम जो है वो आगे नहीं बढ़ सकते, तो कोशिश करें कि एक पूरा चैप्टर उसका पूरा मुताला करें। तो गुनाह ने कबीरा में जो वालदेन के मुताल्लिक जो चैप्टर कायम किया है उससे मैं एक और हदीस बयान कर रही हूँ कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तीन गिरोह ऐसे हैं जिनसे खुदा कयामत के दिन बात नहीं करेगा। अब जरा इसी के ऊपर अगर हम बात कर लें कि खुदा बात नहीं करेगा, उस दिन सिर्फ खुदा ही तो है जो बात करने वाला है, यानी उसी के रहमो करम पर तो हम हैं, और वही अगर बात ना करे, अस्तग़फिरुल्लाह, खुदा ना करे कि ऐसा वक्त आए। लेकिन ये रसूल खुदा ने फरमाया कि तीन लोगों से, तीन ग्रोह ऐसे होंगे लोगों के जिनसे अल्लाह बात नहीं करेगा और उन्हें रहमत की नजर से नहीं देखेगा, यानी जिन पर खुदा की रहमत नहीं होगी तो उन पर क्या होगा, खुदा का गजब होगा, खुदा का कहर होगा। तो पैगंबर फरमा रहे हैं कि और उन्हें रहमत की नजर से नहीं देखेगा और उन्हें पाक नहीं करेगा। जाहिर है जो जन्नत में जाएगा वो पाक होकर जाएगा, जन्नत में पाक और पाकीजा लोग जाएंगे, तो उन्हें पाक नहीं करेगा, उनके लिए अजियतनाक अजाब होगा। इसी चैप्टर में एक और हदीस है जिसमें ये बयान किया गया कि वो जब्बार है, जो वालदेन का नाफरमान है, जो वालदेन का आपशुदा है, जिसने वालदेन को अजियत दी है, वो जब्बार है। और जब्बार के लिए कलाम मजीद में आयत मौजूद है कि जब्बार को क्या किया जाएगा, उसे सैराब किया जाएगा जहन्नुम के मशरूब से, जो खौलते हुए पानी और जख्म के अंदर जो पस होता है वो पीने के ऊपर मजबूर किया जाएगा, जो उसके हलक से उतर नहीं सकेगा मगर उसे फिर भी पीने पर मजबूर किया जाएगा। सख्त हदीस है, लेकिन ये हदीस बयान की गई है और कलाम मजीद की आयत भी मौजूद है कि वो जब्बार है, उनके लिए अजियतनाक अजाब है। अब ये तीन ग्रोह कौन से हैं, उनमें नंबर एक शराबी, जिससे अल्लाह बात नहीं करेगा, जिस पर अल्लाह नजर रहमत नहीं डालेगा, जिनको अल्लाह पाक नहीं करेगा, जो शराब पीने वाले हैं रब्बुल आलमीन उनके ऊपर नजर रहमत नहीं करेगा। दूसरे अल्लाह की तकदीर को झुठलाने वाले, अल्लाह के फैसलों को झुठलाने वाले, अब इस ये एक अलहदा टॉपिक है। और नंबर तीन पैगंबर ने फरमाया और वालदेन के आख किए हुए, वालदेन के ना फरमान, जिन पर अल्लाह नजरे रहमत नहीं डालेगा, उन्हें पाक नहीं करेगा और उनके लिए अजियतनाक अजाब होगा। तो ये जो वालदेन के ना फरमान है, खुदा ना करे, रसूल खुदा ने यहाँ इरशाद फरमाया है कि आखिरी जमाने में लोग वालदेन के ऊपर जुल्म करेंगे, अपने वालदेन के साथ अच्छा सलूक नहीं रखेंगे। तो अच्छा, अब इसमें यह है कि जैसा अभी कौकब ने बताया कि मासी ने शिकायत की कि उसका बेटा नशे में पड़ गया है और उसके बाद वो उसको मारता है। कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि इंसान खुदा ना करे इस हद तक गिर जाए कि वो मलून हो जाए, छठे इमाम की हदीस के मुताबिक, कि वो अपने वालदेन को मारे या उनके ऊपर हाथ उठाए। मगर हम जिस दौर में रह रहे हैं, हम जिस सोसाइटी में रह रहे हैं, वहां जुल्म कैसे होता है? बहुत सारे ऐसे लोग होंगे कि जो वालदेन पर हाथ नहीं उठाते, मगर उनका रवैया ऐसा होगा कि वो वालदेन पर जुल्म के मुतरादिफ होगा। जिस चीज के लिए भी वालदेन नाराज हों, जिस बात के ऊपर वालदेन नाराज हों और वो काम अंजाम दिया जाए, वो काम हराम है। जाहिर है कि ये वाजिबात में से है कि वालदेन की इताअत की जाए, अगर उनकी मर्जी के खिलाफ ऐसा काम किया जाए कि जिससे वो नाराज हो, गजबनाक हो, वो जाहिर है कि उस काम के लिए हुक्म दिया गया है कि उस काम को अंजाम ना दिया जाए और उस काम का अंजाम देना हराम है। अब देखिए, मैं एक छोटी सी एक रिवायत बयान करती हूँ, रिवायत नहीं है बल्कि एक पूरा वाकया है और इसको गुनाहने कबीरा में अल्लामा दस्ते गैब ने भी तहरीर किया कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब मिस्र के बादशाह बन गए और आपके पास पूरी सल्तनत आ गई और आपके पास पूरा आपका पूरा जाहो जलाल था, जाहो हशमत थी और आपके पास एक पूरा लश्कर था, तो जब हजरत याकूब को बुलाया जा रहा था और उनके भाई उन्हें वहां से लेने के लिए गए, तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम इसलिए नहीं कि आपको अपना जाहो जलवा दिखाना मकसूद था, बल्कि इसलिए कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ये चाहते थे कि मेरे बाबा इस तुस्को एहतशाम को देखकर खुश हो जाएंगे।
तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने लाव लश्कर के साथ चले उनका उनके इस्तकबाल के लिए। और जब आप वहां पहुंचे कि जब जनाबे याकूब अलैहिस्सलाम आपको नजर आए, तो आप अपनी सवारी पर बैठे रहे और आप सवारी से नीचे नहीं उतरे, तो जनाबे यूसुफ अलैहिस्सलाम के हाथ से उस वक्त एक नूर था जो निकला और ऊपर की तरफ चला गया। तो जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने हजरत जिब्राइल से पूछा था कि वो नूर कैसा था, ये क्या था जो मैंने देखा था कि मेरे हाथ से वो निकला और ऊपर की तरफ चला गया। तो जनाबे जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हजरत यूसुफ को बताया कि क्योंकि ऐसा नहीं था कि आप उनकी खुदा नखास्ता हतक करना चाहते थे, मगर क्योंकि अदब लाजिम था, वो भी नबी थे, वो भी नबी थे, ये तरके उला था, लेकिन उसके उसकी पादाश ये में ये हुआ कि जनाब जिब्राइल ने बयान किया कि आपके हाथ से, आपकी सुलब से नूरे नबुवत को ले लिया गया है, अब आपकी औलाद में, आपकी सुलब में कोई नबी नहीं होगा और ये सिलसिला जो है वो आपके भाई की नस्ल से चलेगा, यानी नबुवत जो है वो अब आपके भाई के सिलसिले में चलेगी, आपसे, आपकी सुलब से इस नूर को, यानी अब आप ये अंदाजा लगाइए कि जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम एक नबी हैं, एक पैगंबर हैं, मासूम हैं, लेकिन सिर्फ अदब अदब मलहूज खातिर था। एक तो जाहिर है कि नबी थे, बाबा भी आपके नबी थे, आप खुद भी नबी थे, लेकिन क्योंकि अदब में आप सिर्फ सवारी से नीचे नहीं उतरे अपने बाबा को देखने के बाद उनके एहतराम में, तो अल्लाह ने ये किया। तो हमें थोड़ा सा सोचना चाहिए। छठे इमाम, चौथे इमाम, इमाम जैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की मशहूर रिवायत है जिसे अक्सर मजलिस में बयान किया जाता है कि आप फरमाते हैं कि अपनी माँ के साथ आप खाना नहीं खाते थे और फरमाते थे कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरी माँ वही लुकमा लेना चाहे जिसे मैं ले रहा हूं, तो मेरी माँ का भी हाथ वहीं पर ना हो, तो इसलिए आप अपनी माँ के एहतराम में आप उनके साथ खाना नहीं चाहते थे। फिर बेशुमार रिवायतें हैं कि वालदेन के बैठने से पहले आप बैठे नहीं। अब यह है कि जाहिर है कि उसमें वालदेन अगर नाराज नहीं होते तो इट्स ओके, आप बैठ सकते हैं। अब इसको हुज्जत ना बना लिया जाए कि नहीं आप, ऐसा नहीं है। अगर कहीं ऐसी जगह हो कि जहां वालदेन नाराज हो रहे हो, गजबनाक हो रहे हो कि नहीं ये उनका हक था लेकिन उनके हक को लिया गया, उस वक्त फिर लाजिम है कि माँ बाप को मुकद्दम रखा जाए। हम जिस सोसाइटी में रहते हैं, हम जिस माशरे में रहते हैं, वहां पे क्या होता है, अक्सर एक फौजी हुक्मरान का मैं पढ़ रही थी, उसमें था कि उनके जो वालिद थे वो बहुत ही किसी गांव में रहते थे और फिर बेटा पढ़ लिख कर काबिल हो गया और वो एक बड़े अच्छे से कमरे के अंदर बैठा हुआ था, कॉन्फ्रेंस हो रही थी और उनके बाप जो हैं, कुछ याद सताई होगी या कुछ हुआ होगा, वो बेचारे मिलने के लिए आ गए और इस हुलिये में आए कि उनकी चप्पल जो है वो टूटी हुई थी, पैर उनके गंदे थे और लिबास जो है वो कोई इतना मुनासिब नहीं था कि वो उस तकरीब के अंदर आते, तो बेटा बहुत ज्यादा गजबनाक हो गया। तो बेटे को गजबनाक होना चाहिए था या बेटे को अपने बाप पर रहमत की नजर डालनी चाहिए थी? अब उसमें फिर जाहिर है कि हम फिर एक हदीस ले लेते हैं, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई बेटा अपने बाप के चेहरे पर एक मर्तबा प्यार से नजर डाले, अपने वालदेन के चेहरे पर प्यार से नजर डाले, तो उसे एक मकबूल हज का सवाब मिलेगा। पूछने वाले ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, अगर 100 बार कोई अपने माँ बाप को प्यार से देखे तो क्या 100 बार मकबूल हज का सवाब मिलेगा? तो पैगंबर ने इरशाद फरमाया कि हाँ, अगर 100 बार कोई अपने वालदेन को प्यार भरी निगाह से देखे तो परवरदिगार उसे 100 मकबूल हज का सवाब इनायत फरमाता है। यानी कोई सऊबत सुभान नहीं अल्लाह, है, कोई सुभान अल्लाह। परेशानी नहीं है, सिर्फ चेहरे के ऊपर नजर डालनी है। कहाँ के एक शख्स जो फौजी मुलाजिम है और फौज में है और वो एयर कमोडोर है या जो भी उसका ओहदा है, लेकिन अगर वो अपने बाप को इस हालत में आते हुए देखता है और वो ये समझता है कि उसकी बेइज्जती हो गई, उसकी बेइज्जती नहीं है। हम जिस माशरे में रह रहे हैं, जिस सोसाइटी में रह रहे हैं, वहां यही होता है। उमूमन अक्सर ऐसे वाकयात नजर आते हैं कि बाज़ औक़ात लोग तारुफ करवाते हुए घबराते हैं कि ये हमारे माँ बाप हैं या ये हमारी माँ है। एक एक मैंने एक बहुत साल पहले एक खातून थी, उन्होंने अपनी माँ का तारुफ मासी के जरिए कराया था। किसी महफिल में आ गई थी और उन्होंने कहा ये मेरी मेरी काम करने वाली है, हालांकि वो उसकी माँ थी। तो अस्तग़फ़िरुल्लाह। ये अगर रवैया अगर ये है तो ये ताजियाने से कम नहीं है, ये मारने से कम नहीं है। तो जाहिर है कि इससे क्या होगा, माँ बाप को तकलीफ होगी, माँ को तकलीफ होगी, और माँ तो ऐसी चीज है कि
कि वो कभी बददुआ नहीं करती, मगर कभी बाज़ औक़ात दिल इतना ज़्यादा दुख जाता है, जो हमें आज के माशरे में नज़र आ रहा है, जो हमें आज के ज़माने में नज़र आ रहा है, कि वाकई ये हदीस बिल्कुल दुरुस्त है कि आज के ज़माने में बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो मारते तो नहीं है, मगर ऐसा रवैया रखते हैं कि वो अपने वालदैन की हुर्मत उस तरह से नहीं करते, उनकी उनके तकद्दुस का ख्याल नहीं करते, उनकी आबरू का ख्याल नहीं करते, और वो ये समझते हैं कि वो सब कुछ जानते हैं, सारा कुछ उन्हीं को मालूम है। जैसा कि हम देखते हैं कि एक माँ जो है वो अपने बच्चे की ज़रूरियात को बगैर देखे, बगैर सोचे, बगैर यानी उसे उसे कहने की ज़रूरत नहीं होती, बच्चा अभी बोलता भी नहीं है, माँ को पता है अब इसको भूख लगी है, माँ को पता है अब इसकी तबीयत खराब है, माँ को पता है इसके पेट में दर्द हो रहा है, माँ को पता है इसे गैस हो रही है, माँ सब कुछ जानती है, उसके नैपिस चेंज करती है, उसके डायपर चेंज करती है, उसका खाना खिलाती है, उसको पानी पिलाती है, उसके सोने का अब इसको नींद आ रही है, वो बच्चा कहता नहीं है मुझे नींद आ रही है, मगर माँ को पता है कि अब इसको इसकी नींद का टाइम है, अब इसको सोना है, बगैर कहे माँ सब कुछ समझ जाती है। और यही बच्चा जब बड़ा होता है तो कहता है माँ आपको नहीं पता, जब माँ कोई बात कहती है तो वो बच्चा कहता है माँ तुम्हें नहीं पता, वो माँ जो तुम्हारे कहने से पहले जानती है कि तुम्हारी क्या हाजत है, तुम्हारी क्या जरूरत है, जब बच्चे बड़े हो जाते हैं तो वो माँ से ये कहते हैं, आजकल के बच्चे जिस तरह से कहते हैं कि अम्मी को कुछ नहीं पता, अम्मी कुछ नहीं जानती, जो कुछ जानते हैं वो जानते हैं, मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि ज़रूर ठीक है, बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि माँ को आजकल जो इलेक्ट्रॉनिक इतना चल गया है, हम खुद ऐसा होता है बाज़ औक़ात के बच्चों को बुला लेते हैं कि अच्छा फ़ोन अब ये सही कर दो, अब ये सही कर दो, तो बच्चे बाज़ औक़ात कहते हैं, ज़ाहिर है उसमें हमें तकलीफ़ नहीं होती, मगर बाज़ औक़ात बच्चे ये कहते हैं कि अम्मी को नहीं पता, ठीक है ये इन चीज़ों का नहीं, लेकिन बच्चे की तकलीफ, इंसानियत, तरबियत उसके बारे में जितना माँ जानती है उतना कोई और नहीं जानता। तो माँ जो है, माँ और बाप दोनों एक ऐसी नेमत हैं जिनकी कदर की जाए। अगर हम इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के लश्कर में शामिल होना चाहते हैं तो खुदा ना करे कि हम इस हदीस में जो पैगंबर ने बयान किया कि वालदैन पर जुल्म कर, खुदा ना करे कि हमारा शुमार वालदैन पर जुल्म करने वालों में से हो, खुदा ना करे कि हम उन लोगों में शामिल हों कि जो अपने वालदैन पर जुल्म की वजह से इमाम के लश्कर में शामिल नहीं हो सके। जी कौकब, बिल्कुल बेशक, ये बल्कि मुझे एग्जैक्टली हदीस अनफॉर्चुनेटली मुझे नहीं, लेकिन उसका मतन मुझे ये बिल्कुल याद आ रहा है कि, और इंशाल्लाह मुझे अगर हदीस वो रेफरेंस मिल गया मैं आपके सामने पेश करूंगी, कि माँ बाप के सामने इस चीज़ का इजहार नहीं करना। देखिए बहुत नेचुरल सी बात है कि कोई बच्चा जो है वो माँ बाप अगर पढ़ लिख नहीं सके और बच्चे को उन्होंने मेहनत करके पढ़ा दिया, बच्चा बहुत PhD हो गया, कुछ बन गया, बच्चा पढ़ लिख गया, उसके बाद भी बच्चा माँ बाप के सामने किसी बात पे ये जुमला ना कहे कि मैं आपसे ज्यादा जानता हूँ। ये माँ बाप का एहतराम है। अगर बाप 8वीं जमात पास भी है तो भी बच्चा जो PhD है उसको ये हक अल्लाह सुबहान तआला नहीं देता कि वो बाप, ये बेहतरामी है। तो आजकल हमारी वैल्यूज खत्म हो गई कि हमें ये बुराई बुराई है, जो ये भी हदीस है ना, जो मारूफ है मुनकर बन जाएगा और मुनकर जो है मारूफ बन जाएगा, ये मुनकर का मारूफ बन जाना है कि ये बुराई बुराई नहीं रही, कि माँ बाप को बच्चे कह देते हैं बाज़ औक़ात कि आप तो क्रेजी क्रेजी। ये हमारे पास कॉल है, आई डोंट नो कि ये हमारे, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, डिस्कनेक्ट हो गई, सॉरी। तो बच्चे बड़े आराम से बोल देते हैं, और ये मैं समझती हूँ कि माँ बाप को भी बचपन से थोड़ा सा ये ट्रेन करना चाहिए, हमें बताना चाहिए, माँ बाप की भी थोड़ी जिम्मेदारी है, बच्चों की भी अपनी जिम्मेदारी की, जब वो बड़े हो रहे हैं तो कि माँ को ऐसे कह देना कि माई मॉम इज क्रेजी, ये बच्चे बहुत आराम से बोल देते हैं, यानी बहुत आसानी से वो बोल देते हैं माई डैड इज गोइंग क्रेजी, माई मॉम इज क्रेजी, माई मॉम इज मैड। बच्चों को ये बताना चाहिए कि मैड और क्रेजी ये अल्फाज माँ बाप के शायान शान नहीं है, माँ बाप की एक शान है, माँ बाप की एक अजमत है, बहुत बुलंद मकाम है। कि जहाँ आपने बड़ी खूबसूरत आयत का हवाला दिया कि जहाँ पे अल्लाह सुबहान तआला ने कहा कि मेरा यानी तुम शुक्र अदा करो, तो वहां वालदैन के शुक्रिया का तस्करा किया, जहां पे अल्लाह सुबहान तआला इरशाद फरमा रहा है कि तुम शिर्क ना करो, बिल्कुल उसके साथ साथ हुक्म दे रहा है वालदैन के साथ ऐसा नहीं। देखिए कितनी दो जाहिरन लग रहा है कि मुख्तलिफ बात है कि भाई एक तरफ अल्लाह ताला उसी आयत में राइट आफ्टर एक हुक्म के शिर्क ना करो, शिर्क ना करने के बिल्कुल फौरन बाद तस्करा क्या हो रहा है वालदैन के साथ एहसान करो। तो गोया वालदैन के साथ एहसान न करना भी अल्लाह ताला के साथ शिर्क करने के बिल्कुल बराबर है, बिल्कुल मसावी है, बिल्कुल मुतरादिफ है। तो लिहाजा वालदैन को ये हमारे
पढ़ लिख जाए, लेकिन पढ़ उस वक्त भी हमें ये राइट नहीं है, ये हक नहीं है कि वालदैन से हम कह सकें कि हम आपसे ज्यादा जानते हैं। और एक पूरा वाकया है, वो मैं बयान करूंगी तो टाइम बहुत लग जाएगा, लेकिन एक ऐसा एक आलिम बच्चा जिसने और एक आरिफ ने देखा था जब कि उसके साथ क्या हो रहा है उस वक्त, तो उसको उस वक्त लोग ये समझ रहे थे कि तो बहुत बड़े आलिम है, लेकिन उन्होंने अपने वालिद के साथ ये किया था कि चूंकि खुद पढ़ लिख गए थे तो वालिद को उन्होंने किसी वक्त ऐसे जुमले में बाज़ोकात होता है ना कि इस वाले से आपको नहीं पता, ये फिक्र के मैंने मसाइल पढ़े हैं, आप तो मुझते नहीं है, मैं खुदा ना खास्ता इसमें कोई वो नहीं है, लेकिन जाहिर है कि एक आलिम की मैं बात कर रही हूँ जिसका ये वाकया मिलता है कि वालिद को उन्होंने किसी मौके पर ये कहा कि आपको इस बारे में इल्म नहीं है, अल्लाह को उनका ये कहना जो है वो पसंद नहीं आया। और फिर बाहर तौर, तो मैं वाकई की तरफ जा रही, बाहर तौर मैं चाहूंगी मोबा जी और थोड़ा आप या तो वालदैन के हवाले से, तो इतना बस ये बात हम समझ जाएं कि वालदैन का मकाम जो है बहुत बाअज़मत मकाम है इंशाल्लाह। जी मोबा जी बिल्कुल। अच्छा एक और कि हम इस वक्त जैसे अभी आपने शेख अब्बास कुर्मी की किताब का हवाला दिया था कि शेख अब्बास कुर्मी के लिए ये मशहूर है कि आपने उन किताबों को जो अमाल आपने तहरीर किए हैं वफातुल जिना में, वो तमाम अमाल आपने खुद अंजाम दिए। हुमाबाजी कॉल है हमारे पास। जी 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 जरूर। तो ये हमारे पास हमारी प्यारी सी सभा मौजूद है। जी सभा अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह थैंक यू। जबरदस्त लाइक ऑलवेज माँ के ऑनर में, एक मतलब कभी कोई हिम्मत नहीं होती कि कुछ बोलूं इन द सेंस के माशाल्लाह आप लोगों के आगे, देयर इज रियली नथिंग एल्स टू ऐड। एक शेयर कैन आई जस्ट ऐड? जरूर बिल्कुल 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 सबा बिल्कुल करूंगी। जी जी। जमीर कहता है ये तकल्लुम का, करो तुम उसका शुक्रिया, उसी ने तुमको बताया दुनिया में है क्या अली मुर्तजा। सुभान अल्लाह। अपनी माँ पे इस्तेखार करो, अली मुर्तजा से प्यार करो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हमारी मदर्स यानी है ना, लाइफ इज ओर टू आवर मदर। बेशक बेशक। वो जो कहते हैं कि आप अपने दिल में गर्मी हुब्बे अली की वो है ना हरारत महसूस करें, तो अपनी माँ को सलाम करें। बिल्कुल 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 बेशक बेशक बिल्कुल। बहुत खूबसूरत सभा, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। थैंक यू। आई विल हैंग अप एंड कंटिन्यू। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। जजाक अल्लाह खैरा फी अमानिल्लाह। नो प्रॉब्लम। खुदा हाफिज। नाफिज। जी जनाब। जी हूँ बाजी। जी मैं ये बयान कर रही थी कि अब मेरा ख्याल इतना टाइम तो नहीं होगा, लेकिन शेख अब्बास कुम्मी के लिए भी ये है कि उन्होंने अपने वालिद का एहतराम किया था, जैसे अभी आपने कहा उसके अपोजिट हुआ कि अल्लाह को पसंद नहीं आई, लेकिन शेख अब्बास कुम्मी का ये है कि उन्होंने उन्होंने जो ये अमाल लिखे थे और वो तहरीर कर रहे थे, तो उनके चचा थे या उनके उनके साथ उनके भाई थे, उन्होंने कहा कि आप जो हैं वो अपने बाबा को बताएं, क्योंकि उनके वालिद ने उनको डांटा कि देखो ये जो अमाल हमने अंजाम दिए हैं जिस तरह से किताब में लिखे हुए हैं, तुम्हें इस तरह से कोई चीज़ लिखनी चाहिए, तुम्हें ये काम कर, हालांकि वो जो पढ़ा जा रहा था वो शेख अब्बास कुम्मी ही का तहरीर करदा था, उन्होंने ही तहरीर किया था जिसे वहां पर बयान किया जा रहा था, और वापसी में वो उनको डांट रहे थे कि तुम्हें इस तरह का कोई काम करना चाहिए, मगर उन्होंने ठोका दिया कि आप बता दें कि ये मैंने ही लिखा था, उन्हीं का लिखा हुआ वो पढ़ा जा रहा था वहां, लेकिन वो खामोश रहे बाप के एहतराम में, बाबा के एहतराम में, और उनकी वफात हो गई, बाप की उनके वफात हो गई, उन्होंने नहीं बताया कि वो जो लिखा गया था वो उन्होंने उनका लिखा हुआ मवाद वहां पर पढ़ा जा रहा था, वो बयान किया जा रहा था। तो मैं समझती हूँ कि वाकईन ये उनका एहतराम था कि अल्लाह ने आज हर घर में मफाती को पहुंचा दिया है, और हर घर में जो भी शेख अब्बास कुर्मी की, अब चाहे वो जबान से कहे ना कहे, लेकिन बहरहाल उसका सवाब तो उन्हें पहुंचता होगा ना, जो अमाल मैं और आप अंजाम देते हैं हम फौरन कहते हैं मफाती में देख लीजिए मफाती में देख लीजिए, तो वाकईन इसका सवाब उन तक पहुंच रहा है, हम चाहे जबान से कहें या ना कहें, मगर अक्सर हमें कहना चाहिए और हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए कि इतनी आसानी के साथ उन्होंने हमें जमा करके ये अमाल दिए। तो ये बाप का एहतराम था कि अल्लाह ने, और न सिर्फ ये कि हर घर में बल्कि हर हरम में, आइम्मा के हरम में मौजूद है, आप देखिए इमाम रजा अलैहि सलाम के हरम में मफाती मौजूद है, इमाम अली अलैहि सलाम के हरम में मफाती, यानी जितने हमारी जियारत गाहें हैं सब जगह मफाती के बगैर, यानी चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो पाकिस्तानी हो, चाहे वो इंडियन हो, चाहे वो ईरानी हो, इराक,
सबको पता है कि मफाती क्या चीज है और मफाती में कौन से अमाल है। तो ये अल्लाह ने एक उनका ये जुमला बड़ा मुश्किल है, कहो का बहुत मुश्किल है ये कहना कि मैं फौरन ये कहूंगी, आप कोई किताब पढ़ेंगी मैं कहूंगी जी ये किताब मैंने लिखी है, जी ये फलां जो है ये तो मैंने ही तो किया था, ये तो मैं फौरन अपना तारुफ करवाऊंगी। परवरदिगार हमें इस चीज से महफूज रखे और शोहरत तलबी से हमें बचाए। लेकिन यहाँ एक बाप से, अपने बाप से ये कहना कि बाबा ये जो पढ़ा गया था जिसको आप मुझे डांट रहे थे वो मैंने ही, उन्होंने डांट भी खा ली, डांट भी खा ली। आज जो है वो बच्चे बहुत ही मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। लेकिन हमारे लिए जरूरी है कि तरबियत ऐसी करें, खुसूसियत के साथ माएं ऐसी तरबियत करें, बचपन से ऐसी तरबियत करें कि खुदा ना करे कि उनके बच्चे आप हो जाएं या आप होने पर मजबूर हो जाएं। ऐसी तरबियत करें, जब हम उन्हें इमाम जमाना का नासिर बना रहे हैं तो उसमें सबसे पहली जो रिस्पेक्ट है वो माँ बाप की, सबसे पहली रिस्पेक्ट जो है वो, अगर वो घर में अपने घर वालों की, अपने बहन भाइयों की इज्जत करता होगा, अपने माँ बाप की इज्जत करता होगा, तो यकीनन जाहिर है कि वो इमाम जमाना अलैहिस सलाम की भी इज्जत करेगा और इमाम जमाना के लश्कर में इंशाल्लाह शामिल होगा। आयत, और हम रहबर का इतना जिक्र सुनते हैं, रहबर का वाकया मैंने पढ़ा था कि रहबर जब जवान थे उन्हें अपने शहर से किसी दूसरे शहर जाना था पढ़ने के लिए, उनको पढ़ाई का बहुत शौक था, उनके वालिद ने मना कर दिया, आयतुल्ला खामिनाई को उनके वालिद ने मना कर दिया कि तुम नहीं जाओ, हम खुश नहीं है, हम इस बात पर राजी नहीं है। उनको बहुत जरूरी था वहां जाना और उनके, जाहिर है कि उनके फ्यूचर के लिए वो बहुत ज्यादा कारामत था, मगर वो सिलेक्ट हुए थे, उन्हें वहां पहुंचना था, मगर जब उनके बाबा ने उनको मना किया कि आप नहीं जाइए और मेरी इजाजत नहीं है कि आप वहां जाएं, वो रुक गए। और मैं ये समझती हूँ कि आज रब्बुल आलमीन ने रहबर को जो मर्तबा दिया है, ये तो हमने एक छोटा सा वाकया पढ़ा उनकी जिंदगी से मुताल्लिक, और वाकया आज हम अंदाजा लगा सकते हैं कि माँ बाप की इताअत इंसान को कहां से कहां लेकर जाती है। आज सुभान अल्लाह, बेशक आज सुपर पावर जो है वो उनके एक जुमले की, होठों की जुम्बिश से जो है वो खौफजदा है। ये इताअत है कि रब्बुल आलमीन उसका रौब और उसका दबदबा जो अपने वालिदैन के सामने दस बस्ता रहता है, जो अपने वालदेन के सामने इज्जत आबरू के साथ और सर झुका कर रहता है, दुनिया के सामने वो सर उठाकर चलता है, दुनिया के सामने उसका सर उठा देता है। तो रब्बुल आलमीन हमें ये तौफीक अता फरमाए कि हम अपने वालदेन की इज्जत करें, उनका एहतराम करें। और ये जो हदीस पैगंबर ने इरशाद फरमाई है कि हम अपने वालदेन का ख्याल उस तरीके से रखें जिस तरह से वो चाहते हैं और जिस तरह से वो खुश रहते हैं। एक छोटी सी बात और अर्ज करूंगी, कब हमारी सोसाइटी में अमूमन ऐसा हो जाता है कि हम उनका खर्चा दे रहे हैं, हम उनका पानी दे रहे हैं, हम उनके जो अखराजात हैं, जाहिर है जब औलाद इस काबिल हो गई कि वो उनका खर्चा बर्दाश्त कर ले तो वो एहसान करके उनके ऊपर कि भाई हमने इतना खर्चा आपके ऊपर किया है, इतने मेडिकल की आपकी इंश्योरेंस जा रही है या इतना आपका जो है वो खर्चा हो गया है, या हमारे मुल्क में जो लोग रहते हैं वो थोड़ा सा रौब जमाते हैं कि इतने इतने पैसे खर्च हो गए, 3 दिन वालदा अस्पताल में रहकर आ गई 60,000 खर्च हो गए। तो ये एहसान जताने की जरूरत नहीं है, जिस यानी जो उनका नान और नफका है। अमीरुल मोमिनीन की एक हदीस है, अमीरुल मोमिनीन ने इरशाद फरमाया कि वालदैन के साथ नेक सुलूक करना अल्लाह के वाजिबात में सबसे बड़ा है। ये अमीरुल मोमिनीन ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह के वाजिबात में सबसे बड़ा यह है कि आप वालदैन का एहतराम करें, जो वाजिबात आप अदा करते हैं उसके बाद जो वालदैन के साथ जो आपने नेक सुलूक करना है, तो उसका एहसान जमाने की जरूरत नहीं है कि हमने इतना पैसा उनके ऊपर खर्च कर दिया। दूसरे, तकरीबात में जैसे तकरीबात हो रही है, वालदैन को पता नहीं है, माँ बाप को, उनको अच्छा कमरा दिया हुआ है, उनको अच्छा रूम दिया हुआ है, उनके अच्छे कपड़े हैं, लेकिन अब जो आपकी जो गैदरिंग है, सोच आप अपनी बच्चों की शादी हो रही है या कोई भी ऐसी तकरीब हो रही है, उसमें आप चाहते हैं कि वो अपने कमरे के अंदर रहें, वो उस तकरीब के अंदर ना आए, उनको तकरीबात में मधु करना है, उनको अव्वल नशिस्त रखना है, उनको सबसे आगे रखना है, उनको सबसे बुलंद मुकाम पर बिठाना है, सबसे अच्छे मुकाम पर वालदेन को बिठाना है। कि हमारे पास मुम्मा जी कॉल हम लेंगे। जी जी जरूर। अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सिस्टर फातिमा आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही जबरदस्त है। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह वालदैन के हवाले से बिल्कुल, और बयान कर रही हैं जी बहुत ही अच्छा माशाल्लाह। लेकिन मैं इसमें ये कहना चाहूंगी कि आजकल जो है ना इस दौर में हमारा हिस्सा ये कि वालदैन का ज्यादा है, मतलब माँ बाप आजकल बच्चों की तरबियत नहीं सही कर पा रहे, इसी वजह से बच्चे इतने वैसे हो रहे हैं। ये भी हम लोग
पहले हम लोग इतना प्रैंक कर लेते हैं बच्चों को, फिर जब मतलब एक एज होती है 7 साल तक तो चलो नहीं कर सकते, लेकिन उसके बाद भी हम लोग कंट्रोल नहीं करते ना, वो जो है ना मोनिका फॉल की, 7 साल तक तो उसे बिल्कुल हाथ नहीं लगाओगे, और फिर 7 साल बाद उसे क्या, पहले 7 साल तक बादशाह बनाओ, फिर 7 साल के बाद वजीर, और फिर उसको अपना वो बना दो 14 साल के बाद। पहले बादशाह, फिर गुलाम, और फिर जो है वो अपना वजीर मुशीर बना लो। बिल्कुल वजीर जी बादशाह जी 14 साल बनाओ, तो जी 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 सही उसूल है, लेकिन हम उससे अमल पैरा नहीं होते, पर वो हम लोग बहुत फ्रेंड कर लेते हैं, फिर बाद में जब वो बड़े होते हैं तो फिर वही फ्रेंड पर ना सारा निकालते हैं और फ्रेंड हो जाते हैं, और फिर वही वाले जुमले जो आप बता रही थी अभी सिस्टर कि वो कह देते हैं ये क्रेजी, आप बता रही थी शायद क्रेजी, और ये ऐसे जुमले निकल जाते हैं उन लोगों से, और ये भी नहीं एहतराम करते किसी चीज का, तो हम लोगों को थोड़ी सी इस पे जरा वो करनी चाहिए, है ना। जी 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 बहुत ही आपने अच्छी तरह तवज्जो दिलाई है कि इसमें जाहिर है कि इसमें बहुत ज्यादा हमें तरबियत के हवाले से भी किरदार अदा करना है। वो एक पूरा एक जिसे कहते हैं ना कि बहुत सारे ऐसे पहलू हैं जिनको टेक केयर करने की जरूरत है। जो रिजल्ट हमारे सामने एक चीज आ रही है वो किसी एक चीज का नतीजा नहीं है, उसके अंदर बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से वो पिक्चर जो हमारे सामने आज पूरी नजर आ रही है, ऐसा जो कुछ भी हो रहा है वो हो रहा है। हम लोग भी अपने दौर के बच्चे थे, लेकिन हम लोगों के पास इससे बहुत ज्यादा अदब एहतराम था, लेकिन अब वो इससे भी, क्योंकि हम लोगों ने गलती की है तो वो बच्चे नई नस्ल जो अब भुगत रही है, तो ये हम लोगों को गलती नहीं करनी चाहिए थी, इतनी ज्यादा अपने बच्चों को वो नहीं करना चाहिए था, थोड़ा सा वही जब उनका गुलाम बनाने का वक्त आता तो सख्ती से पेश आते, तो गुलाम नहीं बना पाए और हम जी लोग गुलाम बने हुए आजकल, ये बहुत दौर फैला हुआ है कि वो कुर्द कयामत ही हुआ कि अपराध से माँ बाप करेंगे, ये है तो बिल्कुल बहुत बिल्कुल। और ये बिल्कुल ये भी हदीस मिलती है कि बच्चे के लिए बहुत ज्यादा ये यानी उसके लिए ये बहुत अफसोसनाक मुकाम है, और बस वो उसके लिए फिर सआदत के जिसे कहते हैं ना लेवल पे पहुंचना मुश्किल है अगर उसके पेरेंट्स उससे कुछ कहते हुए डरने लगे। और आजकल के वालदे अपने बच्चों से कुछ कहते हुए डरते हैं कि बच्चा जो है वही उसका तो। क्या रिएक्शन होगा। ये वाकई है। अब बस अल्लाह ताला महफूज रखे। सिस्टर फातिमा बहुत शुक्रिया कॉल करने का। प्रोग्राम हमारा बस ऑलमोस्ट इख्तिताम पे पहुंच रहा है, तो इंशाल्लाह हम इसको, मेरे ख्याल से वालदैन के वाले से सिस्टर हमारा इतनी ये गुफ्तगू तवील है माशाल्लाह, और इतनी इंपॉर्टेंट है, मैं समझती हूँ कि इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक भी हम थोड़ा सा इस पर तवज्जो करने की कोशिश करेंगे। बिल्कुल बिल्कुल खुदा भी जरूर सिखाया ना, उनके भी सिखाया कि सूरह लुकमान में कि मेरी इबादत करो और वालदेन का एहतराम करो, बिल्कुल फौरन ये आया था, बिल्कुल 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 कितने मोहतरम होंगे खुदा के बाद, मतलब बिल्कुल बिल्कुल बेशक कितने मोहतरम हैं। ठीक है बिल्कुल बातों के अपना ख्याल रखिए, आप भी जरूर इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जजाकल्ला जजाकल्ला फी अमान अल्लाह, खुदा हाफिज जनाब। तो अब बिल्कुल नाजीन हमारे प्रोग्राम का हुआ जी, हम यहाँ पे मेरे ख्याल से थोड़ा सा हम रैप अप करते हैं। जरूर मैं जो हदीस के दो जुमले बस आपके सामने दो पॉइंट्स पेश करूंगी जो कि एवरीडे हम कर रहे हैं, उसका 400 पॉइंट्स पे मुश्तमिल हदीस है, दीन को दुरुस्त कैसे किया जाए। जो दो पॉइंट्स मैं आपके सामने पेश करूंगी, एक तो यह है कि मुंह के बल ना सो, यह हदीस है, मुंह के बल ना सो, अगर कोई शख्स औंधे मुंह लेटा हो तो उसे बेदार कर दो, यानी अगर घर में कोई ऐसा सो भी रहा है तो उसे बेदार करके मुंह के बल नहीं सो। इसके वैसे भी हेल्थ वाइज भी इसके बहुत इफेक्ट्स होते हैं नेगेटिव। और फिर मैं इस पर ज्यादा बात नहीं करी, टाइम नहीं है, कि बाहर तो इमाम जो है इस चीज को मना फरमा रहे हैं कि मुंह के बल नहीं सोना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट ये कि जब तुम नमाज के लिए उठो, जब तुम नमाज के लिए उठो तो सुस्त होकर और जमाइयां लेते हुए ना उठो। नमाज की तरफ, नमाज की अजमत का तकाजा है, जिस तरह वालदेन की हम अजमत की बात कर रहे हैं ना, इस तरीके से ये जो ये सब चीजें हमारे मजहब में मौजूद है, इनकी इनके कुछ जिसे कहते हैं ना कि आदब आदाब है, इनका एहतराम है, जिसको हमें मलहूज़ खातिर रखना है इंशाल्लाह, कि नमाज का एहतराम यह है कि जब नमाज के लिए उठें तो जमाइयां लेते हुए सुस्ती में और इस तरीके से ना उठें, बल्कि बहुत फ्रेश होकर, जब जब बहुत ही जैसे हमारा कोई बहुत ही अच्छा कोई दोस्त या बहुत अच्छा मिलने वाला आ जाए तो कैसे हम एकदम उठ के उसके साथ गर्म जोशी के साथ जाएंगे, वैसा अल्लाह सुबहान तआला से मुलाकात का जब वक्त है तो इस अंदाज से उठना चाहिए। जी
आप बहुत यानी उसके साथ कि हमारा 6:25 हो गया, प्रोग्राम बिल्कुल खत्म हो रहा है। मैं बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूंगी। एक एक जुमले में आप थोड़ा सा कोई पैगाम देना चाहें और फिर हम इजाजत लेंगे इंशाल्लाह। बस आज का पैगाम तो खत्म हुआ, टाइम खत्म हो गया है। बस पैगाम सिर्फ ये है कि कोशिश ये करें, अभी जो हमारे पास कॉल आई सिस्टर का बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ, उस पहलू पर भी बात इंशाल्लाह करेंगे कि ये नौबत क्यों आई, कि आपने गुस्से की नजर से माँ बाप को देखा। तो इंशाल्लाह बस जिन लोगों ने सुना है और जो लोग सुन रहे हैं, कोशिश ये करें जो गलतियां हो गई हैं अल्लाह से उनकी मगफिरत तलब करें। और अगर माँ बाप दुनिया में नहीं रहे हैं खुदा ना खास्ता और अब वो दुनिया से चले गए हैं, तो उनके लिए मगफिरत की दुआ करें और जो जिंदा है उनकी कदर करें, अपने वालदैन की कदर करें। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम हम पर अपनी नजर करेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह बहुत शुक्रिया परवरदिगार आलम। इंशाल्लाह अल्लाह मग़फिर ली वाले वालिदैया वरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, इज़हमा बिल एहसान एहसाना व बिस्सैयात गुफराना। परवरदिगार इंशाल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए इंशाल्लाह कि अपने वालदैन के साथ हम उनके जो हुकूक हैं उनको हम पूरा कर सकें, हुकूक को अदा कर सकें इंशाल्लाह, और हमारे वालदैन हमसे राज़ी रहें और दिल से वालदैन हमें दुआएं रहते रहें देते रहें। जिनके वालदैन हयात हैं वो जिंदगी में दिल से देखें, जो जुमला कह रही है उस पर गौर करते रहिएगा। दिल से दुआ देना और होता है और दुआ देना और होता है। वालदैन के दिल से दुआ निकलनी चाहिए तो बिल्कुल वो कबूल होती है, और अगर बरज़ख में वालदैन मौजूद हैं तो वहाँ से भी दुआएं आप कुछ भेजेंगे तो वहाँ से दुआएं आएंगी। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमारी तौफीकात में इजाफा फरमाए इंशाल्लाह। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। रब्बना तकबल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम बिहक़ मुहम्मदिन व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।